नमस्कार आप सभी साथियों को। आप देख रहे हैं अपने चैनल ट्रीटमेंट ऑफ कफ। आज की वीडियो बहुत ही शानदार होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसी बीमारी के बारे में बताने वाला हूं जो कि छोटे पशुओं में प्राणघातक बीमारी है। इस बीमारी का नाम है निमोनिया डिजीज। ये किस कारण से होती है, क्या इसमें सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, कैसे इसका डायग्नोसिस करना है, क्या इसका ट्रीटमेंट है, आज मैं आपको संपूर्ण डिटेल से इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को स्किप करके ना देखें, वरना जो बीच में जो जानकारी दी है उस जानकारी को आप छोड़ दोगे। जानकारी महत्वपूर्ण है। ये वीडियो 8 मिनट या फिर 7 मिनट की होने वाली है। इस वीडियो में यदि आप स्किप करके देखेंगे तो जो नॉलेज है उस नॉलेज को आप छोड़ दोगे। अब बात करते हैं इस निमोनिया बीमारी के बारे में। निमोनिया बीमारी, निमोनिया कहते किसे हैं? यदि लंग्सों में, यदि फेफड़ों में सूजन आ जाए तो उसे ही निमोनिया कहते हैं। अब बात करते हैं कारण या फिर इटियोलॉजी। किस कारण से निमोनिया डिजीज हो सकती है? फर्स्ट है बैक्टीरिया के द्वारा हो सकती है, वायरल के द्वारा हो सकती है। नेक्स्ट है यदि वातावरण में यदि अचानक से परिवर्तन हो जाए तो भी निमोनिया डिजीज हो सकती है। यदि पशु को ठंडे मौसम में रखा जाए तो भी निमोनिया डिजीज हो सकती है। यदि पशु को धूल भरी आंधियों में या फिर ऐसे वातावरण में रखा जाए जहाँ मिट्टी अधिकतर उड़ती रहे तो उस वातावरण में भी पशु को निमोनिया हो सकता है। अब बात करते हैं सिम्टम्स की, लक्षण की। लक्षण, जैसा कि आपको मालूम है, मैं लक्षणों को आपको बोल के ही बताता हूं। जो इसका ट्रीटमेंट होता है उसको मैं आपको बोर्ड पे भी लिख के बताता हूं और आप स्क्रीन पर भी देखते हैं। अब बात करते हैं इसके लक्षण की। इस बीमारी में जो पशु है उसका बॉडी टेम्परेचर है वो सामान्य से कम हो जाता है। ये कहूं, यदि कोई पशु है उसका बॉडी टेम्परेचर 102 है तो उसका बॉडी तापमान 100, 99 फ़ारेनहाइट में हो जाता है। अभी की कल की ही बात है, मैं कल एक बकरी के केस को देख के आ रहा था तो उस बकरी में जो बॉडी टेम्परेचर था वो आपको 100 फ़ारेनहाइट था, जबकि नॉर्मल 103 होता है बकरी का फ़ारेनहाइट में। अब बात करते हैं सेकंड लक्षण की। इस बीमारी में जो पशु की नाक है उस नाक से पानी जैसा तरल पदार्थ टपकता रहता है। ये भी इस निमोनिया का मुख्य सिम्टम्स है। इस बीमारी में है जो पशु जमीन पर बैठ जाता है या फिर जमीन पर लेट जाता है। नेक्स्ट सिम्टम्स, इस बीमारी में पशु को सांस लेने में तकलीफ होती है। नेक्स्ट सिम्टम्स, इस बीमारी में जो पशु है वो शांत बैठा रहता है, पशु खाना पीना छोड़ देता है। ये इस बीमारी के लक्षण हैं। मैं लक्षणों को एक बार और दोहरा देता हूं। इस बीमारी में पशु खाना पीना छोड़ देता है, पशु को सांस लेने में तकलीफ होती है, पशु की नाक से पानी जैसा तरल पदार्थ टपकता रहता है, पशु का बॉडी टेम्परेचर सामान्य से कम हो जाता है, पशु जमीन पर बैठ जाता है, पशु सुस्त रहता है। ये इस बीमारी के सिम्टम्स है, लक्षण है। अब बात करते हैं निदान की। निदान, जिसे हम डायग्नोसिस बोलते हैं। निदान आपको लक्षणों के आधार पर करना है। लक्षणों के आधार पर। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की, उपचार की। इस ट्रीटमेंट में आपको जिस पशु के निमोनिया हुआ है उस पशु को आप गर्म पानी ले लें, उस गर्म पानी में थोड़ी सी विक्स डाल दें, विक्स की जो भाप है उस पशु को सूंघाएं। ये तो है घरेलू उपचार।
अब बात करते हैं इंजेक्शनों की। इंजेक्शन, फर्स्ट में आपको कोई सा भी एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक इस निमोनिया में देना है, जैसे कि ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन दे सकते हैं आप, नेक्स्ट अमोक्सिसाइक्लिन क्लोक्सासिलिन दे सकते हैं, सेप्टिक फॉर सोडियम साल्ट का कोई सा भी इंजेक्शन दे सकते हैं। जितने भी मैंने आपको साल्ट के इंजेक्शन बताए वो आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, और जिस इंजेक्शन को मैं यहाँ पे लिख रहा हूं आप उस इंजेक्शन को प्रयोग में ले सकते हैं। यदि पशु बड़ा है 3.5 से 5 kg बॉडी वेट का, तो आप उनमें एक्सनल इंजेक्शन जो कि 1 ग्राम में आता है, 1 ग्राम इंट्रामस्कुलर, ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। आप इसकी जगह अमोक्सिसाइक्लिन यानी क्लोक्सासिलिन का इंजेक्शन जो कि मॉक्सल का है आप उसे भी दे सकते हैं। एक इंटासेप्ट है जो कि नाम से भी आता है, आप उसे भी निमोनिया में काम में ले सकते हैं। आप कोई सा भी एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक यूज में लें। नेक्स्ट इंजेक्शन के रूप में आपको कॉर्टिकॉइड स्टेरॉइड इंजेक्शन यूज में लेना है। यदि पशु प्रेग्नेंट है तो आप उसमें आइसोफ्लूइड इंजेक्शन यूज में ले सकते हैं, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। यदि प्रेग्नेंट नहीं है तो आप उसमें डेक्सोना प्रयोग में ले सकते हैं, प्रेडनिसोलोन प्रयोग में ले सकते हैं। आप इन दोनों में से कोई सा भी एक इंजेक्शन काम में ले सकते हैं। यदि पशु प्रेग्नेंट है तो आप आइसोफ्लूइड दें, मैं आइसोफ्लूइड लिख रहा हूं, आइसोफ्लूइड इंट्रामस्कुलर। और देने कितना है, जो डोज है वो स्वयं प्रैक्टिशनर तय करता है। इसको यदि 350 से लेकर और 500 kg बॉडी वेट पर काम में ले सकते हैं। और आइसोफ्लूइड को आप 5 ml दें। 5 ml आपको उस पशु को देना है जिस पशु का बॉडी वेट 300 kg के आसपास हो। नेक्स्ट इंजेक्शन के रूप में आप बेलामाइन इंजेक्शन पशु को दें। बेलामाइन 5 ml इंट्रामस्कुलर दें। ये भी जो आपको मैं डोज बता रहा हूं पूरी, ये 350 से लेकर 400 kg बॉडी वेट तक की डोज है। जो डोज है वो स्वयं प्रैक्टिशनर तय करेगा। नेक्स्ट इंजेक्शन आप ट्राइलिवेट दें। 15 ml इंट्रामस्कुलर भी दे सकते हैं, इंट्राविनस भी दे सकते हैं। जो मैंने आपको ये 4 इंजेक्शन बताए हैं, ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है, ये कॉर्टिकॉइड स्टेरॉइड है। जब हम कॉर्टिकॉइड इंजेक्शन दे रहे हैं तो हमें एविल या सीपीएम में से इंजेक्शन देने की आवश्यकता नहीं है। बेलामाइन और ट्राइलिवेट ये इस निमोनिया डिजीज का ट्रीटमेंट है। यदि आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए, ताकि भविष्य में आने वाले वीडियो आपको जल्दी मिल सके। फिर मिलेंगे कल नई बेहतरीन वीडियो के साथ।